वालेकुम नाजरीन सैद अज़ाहर आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में एक पोस्ट लेकर आई है हज़रत ख्वाजा औलिया रहमतुल्लाह अलैह और नस्बत इमाम अली सलाम। हुआ यूँ कि इमाम अली सलाम के यहाँ यके बादी गिर दो फ़र्जंदों ने जन्म लिया ये दोनों जब जवानी को पहुँचे तो इन्होंने फ़ैसला किया कि ये तर के वतन करके उजबकस्तान के इलाक़े बुखारा चले जाएं, क्योंकि बनोास के दौरे हुकूमत में ज़िंदियाँ बहुत तंग थी सादात के ऊपर ये दोनों आ गए बुखारा और यहाँ पर रहने सहने लगे अब ख़ुदा की शान है एक भाई बहुत अमीर था बड़े भाई बहुत अमीर थे छोटे भाई उतने ही मुफलिस थे कोशिश के बावजूद मेहनत के बावजूद उनकी मुफलिस बरकरार थी यहाँ आके इन्होंने शादियाँ की इन शादियों से इनके यहाँ बड़े भाई के यहाँ दो बेटे और एक बेटी ने जन्म लिया छोटी भाई छोटे भाई के यहाँ एक बेटी और एक बेटा आया ज़िंदगी गुजरती रही और दोनों भाई हंसी खुशी एक दूसरे के हमदमो हमराज रहे यहाँ तक कि इनके बच्चे भी जवान हो गए एक दिन बड़े भाई छोटे भाई के पास आए और बड़े भाई ने कहा कि भाई जैसा कि तुम जानते हो मेरी बच्ची अब शादी की उम्र को पहुंच गई है और मैं चाहता हूं कि अब इसकी शादी के फर्ज से सुबुदोश हो जाऊं चुनाचे छोटे भाई ने जवाब दिया कि बसर वश्म भाईजान और क्या कोई अच्छा रिश्ता है आपकी नज़र में बड़े भाई ने कहा कि तुम्हारे बेटे से बढ़कर कोई अच्छा रिश्ता हो सकता है छोटे भाई को तरद हुआ उसने कहा छोटे भाई ने कहा कि देखिए आपकी बेटी नाजो नेम की पली हुई है और मेरा बेटा मुफलिस है और इसलिए मैं बेहतर नहीं समझता हूँ कि इतनी नाजो नेम की पली हुई बच्ची को अपने घर की ग़ुर्बत और उसरत में शरीक करूँ बड़े भाई ने कहा कि नहीं आ, ऐसा नहीं है मैंने अपनी बेटी को ऐसी तरबियत दी है कि वो हर किस्म के हालात में गुज़ारा कर सकती है बड़े भाई के इसरार पर छोटे भाई ने उनकी बात को मान लिया और ये शादी ये मुबारक शादी अंजाम पाई अब बीबी जुलेखा हज़रत ख्वाजा औलिया और अलैह की वालद ग्रामी बन के आ गई लेकिन पंद्रह साल गुज़र गए अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत नहीं अता की जबकि से दूर हो गई थी घर से और इन्होंने वकालत का इम्तहान भी पास कर लिया था जॉब भी अच्छी हो गई थी अचानक इन्होंने तरके वतन का फिर से इरादा किया बड़े भाई वहीं रहते रहे और छोटे भाई ने तरके वतन का इरादा किया और हिंदुस्तान के बहुत तालीम याफ़्ता शहर और बड़े मुबारक शहर बदायूं शरीफ में को अपने रिहाइश के लिए मंतख किया बदायूं आने के बाद सुल्तान शमसुद्दीन अलतमश को पता चला कि यहाँ पर एक सैदजादे पढ़े लिखे सैयजादे आए हैं उन्होंने फौरन आपको क़ी अलजात का अहदा दिया और साथ में आ, कहा कि मुझे मालूम नहीं था कि आप आ चुके हैं तशरीफ़ ला चुके हैं वन मैं फ़ौर आपको ये येदा दे देता और फिर घर में हालात बदल गए हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन ओया के बाद एक और साहबजादी तशरीफ़ लाई और इनके घर में आंगन इनके घर के आंगन में रहमत और नमत दोनों आ गई लेकिन ख़ुदा का कारखाना तो ख़ुदा का कारखाना है उसने कह दिया हम तुम्हें आज़माएंगे चुनानचे अभी हज़रत ख्वाजा निज़ामद्दीन रहमतुल्लाह रहमत सिर्फ पाँच बरस के थे चार बरस की छोटी बहन थी के इमाम ज़ादे उनके जो वालद ग्रामी थे दुनिया से पर्दा कर गए अब इनके ऊपर वैसा वक्त आ गया उसरत का वक्त आ गया तो ये बीबी जुलेखा पर बीबी जुलेखा अब सूत काटने लगी चरखे पर घर के अंदर और सूत काट के ये अपनी उस मुलाजमा को देती जो इनको मैके से मिली थी वो जाके बाज़ार में फ़रोख्त करके आ जाती और उससे इनके घर की दाल रोटी चल जाती इतनी इसी उसरत में बीबी जुलेखा ने हज़रत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया को इल्म दीन की ऐसी तालीम दिलवाई कि महज सोलह बरस की उम्र में हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया पूरे दिल्ली में आलिम फाजिल बन गए अब इनके उस्ताद ने एक दिन इनसे कहा कि निज़ामुद्दीन तुमने तो ये कोर्स पूरा कर लिया है और अब तुमको दस्तार फजीलत बांधी जाएगी हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह आ खुशखबरी सुन के खुश नहीं हुए आज़ुदा हो गए घर आए वालदा से बताया कि क्योंकि उन्होंने सोचा कि जिस घर में रोज़ी रोटी नहीं होती है फाके गुजर जाते हैं तो उस घर से दस्तार फ़जीलत की दावत कैसे होगी और दस्तार फजीलत मुहैया कौन करेगा जो कि सोलह अगस्त की होती थी अब ये घर आए वालदा ग्रामी से बताया कि वालदा मुझे दस्तार फजीलत के लिए मंतखब किया गया है और मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं किस तरह से इनकार करूं क्योंकि मैं कह आया हूं कि मैं वालदा से पूछ के बताऊंगा और बताइए दावत होगी दावत का अहमाम कैसे होगा दस्तार कहां से आएगी बीबी जलेखा ने यह खुशखबरी खबरी सुन के खुशी ख़ुशी का इज़हार किया और कहा कि मेरे फ़र्जंद तुम अपने उस्ताद से कह दो कि वो तकरीब का अहतमाम करें जो मेरे इम्कान में होगा मैं वो करूँगी अब बीबील खा ने दिन और रात मेहनत करनी शुरू की अपनी मेहनत को दोगुना कर दिया रातों को भी मेहनत करनी लगी और सूद काटने लगी यहाँ तक के दावत के पैसे हो गए जितने भी हो सकते थे उनसे उन्होंने दावत के पैसे किए और हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहत के हाथ पे रखे और कहाजंद अपने उस्ताद को दे दो के ये दावत के लिए जमा हुए हैं और दस्तार फजीलत उस माँ ने उस वलिय कामिला माँ ने अपने हाथों से तैयार किया और जब दस्तार फजीलत तैयार हो गई वो भी और दावत का दिन आ गया तो दस्तार फजीलत ले गए दावत हुई बड़े बड़े ओलमा बदायों के बड़े बड़े ओलामा वहाँ पे आए दिल्ली के ओलमा वो जमा हुए क्योंकि दिल्ली में उनके पाए का कोई था नहीं आलिम बदायों से वो आ गए थे पढ़ने के लिए जब वो आए तो फिर ज़ाहिर वालदा और बहन को भी आना पड़ गया अब ये कैफियत थी कि दावत हो गई और दस्तार फजीलत बांधी जा चुकी लेकिन इल्म ऐसी चीज़ है इल्म की प्यास इतनी अनोखी प्यास है वो बच्चा जो बचपन से पाँच बरस की उम्र से यतीमी का दाग लेकर बड़ा हुआ था फाके करके बड़ा हुआ था और अभी भी कोई बहुत अच्छे हालात नहीं थे येदा मिलने के बाद आलिम फाजिल का अहद मिलने के बाद उन्होंने बाबा फरीद शकरगंज के पास जाके अपनी मजीद तालीम का के केसूल का अरमान जाहिर किया उनके इस ने उनको भेज दिया वहाँ पे। यहाँ बाबा फरीद शकरगंज के पास भी यही हाल था कभी खाना था कभी नहीं था कपड़ों में कई कई पेवंद लगे हुए थे लेकिन वो अपने मिशन से पूरे यानी पूरी तरह से वो अपने मिशन पर डटे हुए थे कि तालीम तो हासिल करनी है बाबा फरीद शकरगंज के आस्थाने से यहाँ तक के तालीम हासिल कर ली तब बाबा फरीद शकरगंज ने कहा जाओ अब दिल्ली चले जाओ और वहाँ जा के तबलीग दीन का काम करो कुफरिस्तान में ये आ गए आके इन्होंने अपना आस्थाना बनाया यहाँ पे आस्थाने में बहुत जल्दी हालांकि वो बिल्कुल तिनकों का आशियाना था लेकिन आवाम नास ने इनको इस तरह से घेर लिया जैसे कि शहद की मक्खियाँ घेर लेती हैं छत्ते को यह बात उस वक्त के बादशाह को बहुत बुरी लगी उसने कहा अपने सिपाहियों से कि जाके कह दो इस फ़कीर से कि ये यहाँ से चला जाए हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन और रहमतुल्लाह ने कुछ तो किया फिर ख्वाजा निज़ामुद्दीन ओलिया रहमत ला को तंग करने के लिए अपने महल के करीब मस्जिद बनवाई और कहा नमाज़ यहाँ पढ़ने आया करो हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया ने कहा घर के करीब की मस्जिद का हक़ होता है इसलिए मैं वहाँ आने से मजबूर हूँ उन्हीं दिनों रोहतास बंगाल के रोहतास इलाके में बगावत हो गई बादशाह चला गया रोहतास की जंगी मुहिम पर और जाते जाते उसने अपने सिपाहियों से कह दिया कि इस दुर्वेश से कह दो कि जब मैं वापस आऊँ तो इसका आस्ताना यहाँ ना हो जब मुरीदों ने यह बात पहुँचाई हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीनौलिया रमतल तक आप मुस्कुराए और अपने मशगूल रहे तो कामों में अच्छा हुआ ये कि बादशाह को गलबा यह तगलब था आ, तो लोगों की नस्ल से कोई बादशाह था इस वक्त मेरे जहन में नाम नहीं आ रहा है उसका उसने हुआ यह कि वो तो कामयाब हो गया फ़तह हो गई उसे रोहतास के मुहिम पर वो वहाँ से चला और उसने अपने सिपाहियों से कहलवाया कि मैं पहुँच रहा हूँ और इनसे कहो कि ये जगह छोड़ दे मेरे आने से पहले जब मुरीदों ने कहा कि ऐसा ऐसा पैगाम आया है तो फिर आप मुस्कुराए और आपने मशहूर ज़माना फ़िक्र कहा दिल्ली हन दिल्ली दूर यानी अभी तो दिल्ली है। अब बादशाह चला जब फतेह के बाद फतेह के नशे में इधर इसके बेटे ने एक इमारत बनवाई थी सतूनों वाली बड़ी अजीम शान इमारत थी उसके ऊपर कई सौ कुर्सियाँ लगी हुई थी तलाई और रु पहली चांदी और सोने के उससे मंडी हुई और 400 हाथी मंगाए थे जंगी जिनकी बात अपने बाप की खिदमत में ये खराज अकीदत था उसकी फतह के उसमें अब बादशाह आया चला और आया और यहाँ पे उसमें उस बिल्डिंग में दाखिल हुआ और विराजमान हुआ अब तख्ते शाही पर चारों तरफ उमरात है उसके चार हज़ार उमरात है और हाथियों की दौड़ शुरू हुई हाथियों की दौड़ जैसे ही शुरू हुई क्योंकि वह नौतामीर इमारत थी थी तो कंक्रीट की लेकिन सिर्फ सुतूनों पर थी और अभी पूरी तरह पुख्तगी आई थी उसके अंदर जैसे ही हाथियों ने दौड़ना शुरू किया वैसे ही पूरी इमारत बादशाह उसके मुसाहबीन पर हाथियों पर आ गई छत उसकी और सब के सब उस मलबे में दब गए कंक्रीट की छत थी कंक्रीट के सुतून थे कोई ऐसी मशीनें नहीं थी आजकल की कि जिन्हें निकाला जा सकता इतनी वसी वरीज इमारत को निकाल उसका मलबा उठाया जा सकता खुदा की शान देखिए जो मिटाने चलते हैं ना खुदा की हज़तों को मिटाने चलते हैं उनका अंजाम क्या होता है इम्तद ज़माना ने उस वक्त उसके बाद उस वक्त से लेके आज तक रेत की आंधियाँ उड़ाईं और वो टीला जो बना था बादशाह की इमारत का सबका मथफ़न जो बना था बादशाह उसके मुसाहबीन का इतने टीले जमा हो गए हैं उसके चारों जाने कि आज कोई कह नहीं सकता कि कौन से टीले के नीचे उस कर्रोफर वाले बादशाह का मत्फन है कोई भी नहीं कह सकता कहाँ खुदाई की जाए उस रेगिस्तान में तो ये है इंसान की औकात उस इंसान की औकात जो खुदा के बंदों की हैसियत को नहीं पहचानते हैं कि कौन खुदा का दुरवेश है कौन खुदा का वली है ये एक वली की दास्तान थी जो मुझे बहुत पसंद है ख़ुदा हाफिजु ना सिर्फ़ अल्लाह